भाइयों, ये जो आज हम आपको एक औषधि के बारे में एक महत्वपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। अभी हम खेत पे हैं और खेत के मेड़ पे जो है हमें अचानक ही एक बहुत ही अमूल्य पौधा हमें देखा है और इस पौधे में इतने गुण हैं कि शायद ये कि खरपतवार तरह का पौधा है। सब जगह मेरों पे, रोड के किनारे, सब जगह आपने देखा होगा और मिल जाता है, आसानी से मिल जाता है। इस पौधे को कहते हैं चिरचड़ा, इसको चिरचड़ा भी कहते हैं और कहीं नाम से इसको जानकर अलग अलग एरिया में अलग अलग नाम से इसको जानते हैं और हमारे एरिया में इसको आंधी झाड़ा के नाम से लोग ज़्यादा जानते हैं। और कमेंट में आप भी बताइए कि आपके एरिया में, आपके क्षेत्र में इस अमूल्य औषधि पौधे को किस नाम से लोग पुकारते हैं, किस नाम से इसको पहचानते हैं। तो ये है आंधी झाड़ा या चिरचड़ा, इस तरह से कई नाम से इसकी जानकारी है। तो ये इसके महत्वपूर्ण जो औषधि गुण हैं, इसके अंदर जो है ये कि वातनाशक है, कफनाशक है और पित्त को सही रखता है। तो यह एक कफ, कांसी, बलगम नाशक है। तो ये औषधि जो है, आपकी कांसी कितनी भी तेज़ कांसी हो, उसके अंदर आप इसका ये पत्ते हैं, इस तरह पत्ते तोड़ करके इस पत्तों को जो है आप ग्राइंड करके मिक्सी में मिक्स करके ग्राइंड करके या सिलपट्टी पे बांट करके इसका एक पेस्ट बना लें। पेस्ट बना करके उसका एक जूस निकाल के और उसको रोगी को आप पिला दें। उसके साथ में आप 4-5 काली मिर्च भी डाल लें तो और अच्छा हो जाता है। काली मिर्च डाल करके और इसको पीस करके रोगी को पिलाएं तो उसके कफ साफ होता है। उसकी पुरानी से पुरानी कांसी में इसमें बहुत अच्छा ही आराम देने वाली ये औषधि है। इसके साथ में दूसरा इसका जो है बवासीर की बीमारी से कई लोग परेशान होते हैं और खूनी बवासीर, बादिका बवासीर जो होता है, उसमें भी ये काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ है। उसमें भी इसका पेस्ट बना करके और इसके गोले बना करके आप ले सकते हो पानी के साथ। सुबह खाली पेट, रात में भी ले सकते हैं या इसको पानी के अंदर जूस बना करके इसको लिया जाता है। तो ये काफ़ी एक महत्वपूर्ण औषधि है। तो ये एक अमूल्य औषधि है जो काफ़ी बीमारियों में काम आती है और ये फ्री में कहीं भी मिल जाती है। तो किसान भाइयों, ये जानकारी आपको कैसे लगी कमेंट में लिखें और हम और ताकि अधिक से अधिक कई जो औषधि है उनके बारे में आपको जानकारी उपलब्ध करवाते रहें। धन्यवाद, नमस्कार।